Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum to lecture number 15 of Software Engineering 1, CSE 2-in-1. In today's lecture, we will be covering collaboration diagrams. And if you guys remember from the last lecture, we discussed that in the category of interaction diagrams, there are two kinds of diagrams. Number one was system sequence diagrams, and number two was collaboration diagrams. We have had two lectures on system sequence diagrams, and in today's lecture, we will try to differentiate between collaboration diagram and system sequence diagrams, and we'll try to see that in UML, when we need to draw these collaboration diagrams, then what are the things that we can, how do we actually draw these diagrams, and what are the ways in which we can annotate these diagrams? The first thing which I said, that we will try to differentiate between collaboration and system sequence diagrams, it's a very difficult job because they are very closely related. The only difference is that in collaboration diagrams, we try to record interaction between objects, and we are not concerned with the time ordering. Whereas in case of system sequence diagrams, one of the key things was, other than recording the interaction between objects, that we get to know the time ordering of the interactions between different objects. Now, before starting today's lecture, let's have a quick recap of what we covered in our previous lecture. So in the previous lecture, in fact, in the last two lectures, we discussed system sequence diagrams. We started off with the very informal definition of system sequence diagram, that what do? They try to basically model scenarios, and they try to record interaction between different objects. Then we saw that system sequence diagrams, ke participants, kya hote hain. We identified that there is always a found message. So we saw that system sequence diagram ke andar ek aapke jo iske participants and the key ingredients of system sequence diagrams, we have basically a found message, jo ke aapke एक एरो आपके सिस्टम सीक्वेंस डायग्राम को स्टार्ट करता है, ठीक है. देन द सेकंड थिंग वी हैव इज क्लासेस, जिनके फिर हम ऑब्जेक्ट्स होते हैं, ठीक है जी. एंड द थर्ड थिंग इज द मैसेजेस, ठीक है. इन द क्लासेस एंड ऑब्जेक्ट्स वी सॉ कि देयर आर डिफरेंट वेज ऑफ रिप्रेजेंटिंग दीज क्लासेस एंड ऑब्जेक्ट्स. एक तो यह कि हम सिर्फ क्लास का नाम लिखते हैं, उनको हम कहते हैं एनोनिमस ऑब्जेक्ट्स. बट इफ वी थिंक के बाय राइटिंग द नेम ऑफ द ऑब्जेक्ट अ सिनेरियो बिकम्स क्लियर, तो वी राइट नेम ऑफ द ऑब्जेक्ट एज वेल. और तीसरी केस क्या होता है कि हम सिर्फ ऑब्जेक्ट का नाम लिखते हैं. जब हम ऑब्जेक्ट का नाम लिखते हैं तो वो किसी क्लास को बिलोंग नहीं करता, ठीक है. तो दैट इज़ नॉट एडवाइजेबल. एंड देन वी हैव मैसेजेस. मैसेजेस के अंदर वी सॉ द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज द मैसेज नेम. अगर मैसेज नेम ही नहीं है तो यू विल नॉट नो वट इज़ द इंटरेक्शन बिटवीन टू ऑब्जेक्ट्स, एंड देन दिस वुड बी रॉन्ग, ठीक है जी. फिर हमने देखा कि मैसेजेस के अंदर हम और बहुत सी इन्फॉर्मेशन डाल सकते हैं. वन ऑफ द थिंग दैट वी कैन इंक्लूड इन द मैसेजेस इज पैरामीटर्स, ठीक है. और मैसेजेस के अंदर हम क्या कर सकते हैं, वी कैन हैव दीज गार्ड्स विच आर बेसिकली कंडीशंस, ठीक है. देन वी कैन हैव आइटरेशंस, जो कि हम ये स्टैटिक से शो करते हैं. देन वी कैन हैव यू नो देन इट इज़ फॉलोड बाय द मैसेज नेम, और मैसेज नेम के अंदर वी हैव दिस लिस्ट ऑफ पैरामीटर्स. देन वी सॉ इन दैट हाउ डू वी ड्रॉ दीज डायग्राम्स इन UML, और हमने देखा कि हमारे हॉरिजॉन्टल एक्सिस के ऊपर आप बेसिकली सारे ऑब्जेक्ट्स ड्रॉ कर देते हैं, और हर ऑब्जेक्ट की जो लाइफ लाइन होती है इट इज़ रिप्रेजेंटेड बाई अ डैश लाइन, और मैसेजेस को हम एरोज के साथ शो करते हैं, एंड दी रिटर्न मैसेजेस दे आर ऑप्शनल. इन द मैसेजेस वी सॉ अनदर थिंग, देर आर टू काइंड ऑफ मैसेजेस, वन सिंक्रोनस मैसेजेस एंड वन एसिंक्रोनस मैसेजेस. सिंक्रोनस मैसेजेस, एज वी ऑलरेडी नो कि व्हेनेवर देयर इज अ सिंक्रोनस कॉल, तो जो कॉलर है वो ब्लॉक हो जाता है जब तक कि उसको रिजल्ट नहीं आता. एंड इन केस ऑफ एसिंक्रोनस कॉल, द कॉलर इज नॉट ब्लॉक्ड एंड ही कैन डू अदर थिंग्स. एंड टुवर्ड्स द एंड ऑफ द सेकंड लेक्चर ऑन सिस्टम सीक्वेंस डायग्राम्स, एंड इन फैक्ट इन द फर्स्ट लेक्चर एज वेल, वी डिड सम एग्जाम्पल्स, एंड आई इंट्रोड्यूस यू टू द कॉन्सेप्ट ऑफ कंडीशंस इन द सिस्टम सीक्वेंस डायग्राम्स. कि इफ यू हैव एन अल्टरनेटिव कोर्स ऑफ इंटरेक्शंस दैट वुड हैपन इफ अ सर्टेन कंडीशन इज ट्रू, तो यू कैन नॉर्मली डिफरेंशिएट दैट एरिया विद एन ऑप्शन बॉक्स, क्योंकि आपको बताएगा कि ये काम हमारा इस सिनेरियो में हर दफा नहीं होगा, लेकिन दिस वुड हैपन ओनली इन केस दिस कंडीशन इज ट्रू. ओके, सो दैट वॉज वट वी कवर्ड इन द लास्ट टू लेक्चर्स. एंड इन टूडेज लेक्चर वी विल सी what collaboration diagrams are, when do we draw them, and why do we draw them, and then we will try to cover the UML notation for these diagrams. And during the lecture we will have various examples which will help you understand how to draw a collaboration diagram and what information do they give you. You can always remember one of the key things that I said, I think, in the first lecture on software engineering of this course, that each diagram, it should help you, or it should increase your understanding of the system. If a diagram does not do that, then you do not need to make that diagram, okay? So, if somebody says, okay, you need to make collaboration diagram, then first question that you should ask,
is that do I need to make these diagrams, or would this diagram would help me in understanding something which I do not know, or this is just repetition of the same thing that I've already done. So we will try to discuss these things, that actually when do we need to make these collaboration diagrams. Okay, so what is the collaboration diagram? It shows a particular sequence of messages exchanged between a number of objects. Okay, and this is what sequence diagrams do too. You know, this is something interesting. When I said we will try to differentiate, like in the first line which we have read about collaboration diagram, it does the same thing as the system sequence diagrams. So what is the difference? The sequence diagrams are used to model the flow of control by time ordering. ओके ये चीज़ बड़ी की है दोनों के अंदर, डिफरेंस के अंदर, कि जब भी आपके लिए टाइम ऑर्डरिंग इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और आप ऑब्जेक्ट्स के दरमियान इंटरेक्शन रिकॉर्ड करना चाहते हैं, वेन एवर टाइम ऑर्डरिंग इज देयर, तो ड्रॉ दीज सिस्टम सीक्वेंस डायग्राम्स. ठीक है जी, दे आर बेटर फॉर डिमॉन्स्ट्रेटिंग द ऑर्डरिंग ऑफ द मैसेजेस, नॉट सूटेबल फॉर कॉम्प्लेक्स आइटरेशन एंड ब्रांचिंग. ओके जी, हमने ये डिस्कस किया था कि वी कैन रिप्रेजेंट आइटरेशंस इन अ सिस्टम सीक्वेंस डायग्राम्स, लेकिन इट इज दे आर नॉट आइडियल टू डू दैट. ठीक है, और वेन यू वॉन्ट टू, आप इंटरेक्शन के अंदर जब ये आइटरेशन और ब्रांचिंग शो करना चाहते हो, तो देन कोलैबोरेशन डायग्राम इज द आंसर. ओके जी, एंड सिमिलरली कोलैबोरेशन डायग्राम दे आर यूज टू मॉडल फ्लोज ऑफ कंट्रोल बाय ऑर्गेनाइजेशन. ठीक है जी, गुड एट शोइंग द स्टैटिक कनेक्शन अमंग द ऑब्जेक्ट्स वाइल डिमॉन्स्ट्रेटिंग अ पर्टिकुलर सीक्वेंस ऑफ मैसेजेस एट द सेम टाइम. लेकिन इसके अंदर टाइम ऑर्डरिंग वाली चीज़ के ऊपर फोकस नहीं है. ठीक है, यानी कि यू कैन डू दैट, आप मैसेजेस को अगर नंबर कर दें तो शायद आपको उससे ये पता लग जाए कि कौन सा मैसेज पहले हो रहा है, कौन सा उसके बाद होगा, एंड देन व्हाट मैसेज फॉलोज दैट. लेकिन इसके अंदर द इंपॉर्टेंट थिंग इज दैट यू जस्ट ट्राइंग टू रिकॉर्ड द इंटरेक्शन बिटवीन डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स, लेकिन यू आर नॉट ट्राइंग टू डू, यू आर नॉट इंटरेस्टेड इन टाइम ऑर्डरिंग, बिकॉज इट इज नॉट कन्वीनियंट for anybody who sees a collaboration diagram to actually figure out the time ordering kya hogi, even if though if you have numbered it, kyunki bahut zyada messages different objects ke darmiyan ja rahe hain. Okay, so collaboration diagram, what they are, they show the relationship between objects and the order of messages passed between them. The objects are listed as rectangles and the arrows indicate the messages being passed. Abhi tak humne isme kuch naya nahi padha. System sequence diagram ke andar bhi objects aapke the, they are represented as rectangles. ठीक है, अगर आपको याद हो कि जो इस तरह के हम बॉक्सेस बनाते थे, वी यूज टू हैव आर क्लासेस और द ऑब्जेक्ट के नाम हम यहाँ पे लिखते थे. ठीक है, दिस इज द सेम विद कोलैबोरेशन डायग्राम्स, वी डू देम इन द सेम वे. एंड सिमिलरली द मैसेजेस बिटवीन टू क्लासेस, दे आर डन थ्रू दैट. और इसी तरह जिस तरह मैसेजेस का नाम उसमें लिखते थे, वी हैव टू राइट द मैसेज नेम इन केस ऑफ कोलैबोरेशन डायग्राम्स. ठीक है जी, द नंबर्स नेक्स्ट टू द मैसेजेस आर कॉल्ड सीक्वेंस नंबर्स. जिसना मैंने आपसे कहा था कि हम कोलैबोरेशन के अंदर भी और सीक्वेंस के अंदर भी हम हर मैसेज के एक नंबर के साथ उसको एनोटेट कर सकते हैं, जो कि बताएगा कि कौन से सीक्वेंस में ये मैसेज हुआ है. ठीक है, व्हाट डू दे शो, दे शो द सीक्वेंस ऑफ द मैसेजेस एज दे आर पास्ड बिटवीन द ऑब्जेक्ट्स, दे कन्वे द सेम इन्फॉर्मेशन एज अ सीक्वेंस डायग्राम. ठीक है, बट फोकस ऑन ऑब्जेक्ट रोल्स इंस्टेड ऑफ द टाइम सीक्वेंस. ठीक है, ये चीज को थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं कि वी आर सेइंग कि कोलैबोरेशन डायग्राम के अंदर हमें ऑब्जेक्ट सीक्वेंस के अंदर इंटरेस्ट है. ठीक है, कि ये पहला मैसेज इस ऑब्जेक्ट से इसको गया, तो इस मैसेज ने फिर अगला मैसेज किस ऑब्जेक्ट को भेजा, यानी कि वी वांट टू नो कि किस सीक्वेंस के अंदर ऑब्जेक्ट्स आपस में कम्युनिकेट कर रहे हैं. ठीक है, वेयर एज इन द सीक्वेंस सिस्टम सीक्वेंस डायग्राम, हमें उस मैसेजेस से कंसर्न था कि कौन सा मैसेज पहले गया, कौन सा बाद में गया, कौन सा उसके बाद गया. वेयर एज इन दिस केस हमारा जो नंबरिंग लगाने का मकसद है, दैट इज वी वांट टू अंडरस्टैंड द ऑब्जेक्ट्स के ऊपर हमारा फोकस है. ठीक है, रादर देन टाइम सीक्वेंस. ओके जी, सो कोलैबोरेशन डायग्राम दे डिस्क्राइब इंटरेक्शंस अमंग क्लासेस, क्योंकि ये इंटरेक्शन डायग्राम्स की एक टाइप है. ये हमने पिछले लेक्चर में किया था कि इंटरेक्शन डायग्राम दो तरह की होती है, सिस्टम सीक्वेंस एंड कोलैबोरेशन डायग्राम. तो दे शो इंटरेक्शन बिटवीन क्लासेस एंड एसोसिएशंस. दीज इंटरेक्शंस आर मॉडल्ड as exchanges of messages between classes through their association. Collaboration diagrams are type of interaction diagrams. Collaboration diagrams contain the following elements. ठीक है, तीन चीजें होती हैं collaboration diagrams के अंदर. Number one, we have class roles, which represent the roles that the objects may play within the interaction. Association roles, which represent the roles that links may play within the interaction. And the message flows, which represents the message sent between objects via links. Links
transport or implement the delivery of the messages. So we have the class roles. ठीक है जी, classes के अंदर क्या है कि जो they represent the role of the objects. ठीक है, इस पूरे flow के अंदर. Then we have those association roles जो के they basically show के the what role the links will play विद इन दिस ट्रांजेक्शन. ठीक है जी, और मैसेजेस आपके उन लिंक्स के ऊपर जा रहे हैं. ठीक है, ओके. एसोसिएशन क्या बताती है, डिफरेंट क्लासेस की, कौन सी क्लास किस दूसरी क्लास से कैसे रिलेटेड है. ठीक है, और उन एसोसिएशन के ऊपर फिर आप वो मैसेजेस भेजते हैं. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल आपकी एक पूरी वॉल की क्लास है. ठीक है, अब वॉल की क्लास की अब एक वॉल के अंदर दरवाजे भी हो सकते हैं, विंडोज भी हो सकते हैं, तो दे हैव एन एसोसिएशन विद द क्लास वॉल. ठीक है, नाउ देयर माइट बी मैसेजेस सेंट through that association between the wall and the window, let's say. So this is aapki associations exist karti hain classes ke andar, aur un associations ke through aap un classes ke darmiyan ya objects ke darmiyan messages bhej rahe hain. And we will have a discussion on what is an association and how do we represent the association between different classes in the coming lectures on class diagrams. Okay ji, so UML collaboration diagrams, they illustrate the relationship and interaction between the software objects. They require use cases, system operation contracts, and the domain model to already exist. The collaboration diagram illustrates messages being sent between classes and objects, which are instances of classes. A diagram is created for each system operation that relates to the current development cycle. ठीक है जी, यानी कि आप हर जो आपका सिस्टम ऑपरेशन है एक पर्टिकुलर आइटरेशन के अंदर जो आप यूजर को बनाकर दे रहे हैं उसके लिए आप एक कलेबरेशन डायग्राम बनाते हैं. ठीक है, विच वुड टेल कि कौन सी क्लासेस और कौन से ऑब्जेक्ट्स कम्युनिकेट करेंगे इस पूरे काम को करने के लिए. सो दिस इज काइंड ऑफ यू नो फॉर्मली डिफाइनिंग के कलेबरेशन डायग्राम होती क्या है. नाउ दिस इज अ वेरी क्विक एग्जाम्पल ऑफ कलेबरेशन डायग्राम. ठीक है, ये जो स्टार्ट है दिस इज एक्चुअली नथिंग, दिस इज जस्ट सेइंग कि यहाँ से ये डायग्राम स्टार्ट हो रही है. ओके, सो वी हैव अ यूजर. ठीक है जी, यूजर क्या कर रहा है, द फर्स्ट मैसेज इज पास्ड बिटवीन, ये देखें कि यूजर और कैटलॉग का आपस में कोई एसोसिएशन है. ठीक है, ठीक है, और सिमिलरली देर इज एन एसोसिएशन. ठीक है, बिटवीन द कैटलॉग एंड रिजर्वेशन. ठीक है, और फिर रिजर्वेशन और यूजर के दरमियान भी एक एसोसिएशन है. ठीक है, दीज आर द एसोसिएशन, ये जो लिंक्स हैं. ठीक है, ये जो लिंक्स हैं जो दो क्लासेस को आपस में कनेक्ट कर रहे हैं. ठीक है, दीज आर कॉल्ड एसोसिएशंस. ठीक है, और ये हमारे क्या है, क्लासेस है जो बॉक्सेस है. एंड देन दीज नंबर्ड थिंग्स, ये जो नंबर में आ रहे हैं ये वाली चीज़ें, ये जितने भी नंबर्ड आइटम्स हैं दीज आर ऑल मैसेजेस. और एक चीज़ अगर आप देखें कि इन मैसेजेस की हम डायरेक्शन भी बता रहे हैं कि कौन सी क्लास से किस डायरेक्शन में कौन सा मैसेज जा रहा है. ठीक है जी, सो द फर्स्ट मैसेज दैट इज गोइंग फ्रॉम द यूजर क्लास टू द कैटलॉग क्लास इज लुक अप. ठीक है, तो इट्स बेसिकली ट्राइंग टू लुक अप फॉर समथिंग इन द कैटलॉग. ठीक है, दो सेकेंड मैसेज आ गया आपके पास कैटलॉग ने वाप. ठीक है, दैट इज द ऑफ टाइटल डाटा. ठीक है जी, अब आपका जो तीसरा मैसेज जा रहा है कि इफ इट्स नॉट अवेलेबल तो आपका रिजर्व कर दे उसको आपके लिए. ठीक है, और रिजर्वेशन में जैसे ही आपका टाइटल रिटर्न हुआ, ठीक है, ठीक है, कैटलॉग से टाइटल रिटर्न का मैसेज जैसे ही आपके रिजर्वेशन को चला गया, ठीक है, तो आपका फिफ्थ मैसेज क्या जनरेट हो रहा है कि अब टाइटल अवेलेबल हो गया. ठीक है, जब आपका टाइटल अवेलेबल हो गया तो आपने अपनी रिजर्वेशन हटा ली है. ठीक है, और जैसे ही रिजर्वेशन आपने हटाई और साथ ही आपने इस टाइटल को बोरो कर लिया, आप कैटलॉग में किसके पास चला गया कि इस यूज़र के पास. फॉर एग्जाम्पल हम कहते हैं कि ये पर्टिकुलर सिनेरियो हम यूज़र ए के लिए बना रहे हैं. ठीक है, तो जब ये स्टार्ट हुआ तो ए ने क्या किया, ए बेसिकली सर्च फॉर समथिंग इन द कैटलॉग एंड देन यू गेट द टाइटल डाटा. ठीक है, जब आपको पता लगा कि वो चीज़ अवेलेबल नहीं है, ठीक है, तो आपने क्या किया, यू ट्राई टू रिजर्व दैट पर्टिकुलर बुक. ठीक है, जिस टाइम दिस कैन बी एग्जांपल ऑफ द लाइब्रेरी, कि एक यूज़र जाता है वो कैटलॉग में एक बुक ढूंढता है, जब उसको बुक का टाइटल वगैरह मिल जाता है तो ही गोज फॉर रिजर्व, जब उसको और पता लगता है जी बुक अवेलेबल ही नहीं है. ठीक है, कैटलॉग में आपके रिजल्ट के अंदर डिस्प्ले हो गया, आपको पता लगा बुक अवेलेबल नहीं है बट यू आर ट्राइंग टू रिजर्व इट, सो इन रिजर्वेशन यू आर एक्चुअली रिजर्विंग दैट पर्टिकुलर टाइटल. ये मैसेज थ्री वो बता रहा है. चौथे मैसेज में आपको पता लग जाता है जैसे ही वो बुक रिटर्न हो गया आपके कैटलॉग अपडेट हो गई. ठीक है, कि क्योंकि रिजर्वेशन के अंदर एक लिस्ट है उन सारी बुक्स की, जैसे ही वो एक पर्टिकुलर बुक वापस आएगी तो कैटलॉग को पता लग गया यार बुक वापस हो गई है. ठीक है, रिजर्वेशन से कैटलॉग को एक मैसेज आया, रिजर्वेशन से एक मैसेज यूजर को चला गया कि वो बुक वापस आ गई है, टाइटल अवेलेबल. तो यूजर ने फिर क्या किया, यूजर ने सिक्स्थ मैसेज जो बोरो टाइटल का है वो नीचे कैटलॉग को भेजा. अब कैटलॉग में अपडेट हो गया
कि यूजर ए के पास अब ये बुक चलेगी. सो इफ समबडी फॉर एग्जांपल एन ऑब्जेक्ट बी ऑफ द यूजर क्लास कम्स इन, तो ही वुड बेसिकली फॉलो द सेम थिंग. ठीक है, तो दिस इज एग्जांपल ऑफ कोलैबोरेशन डायग्राम. इसके अंदर अगर आप देखें तो हमारा ये जो मैसेजेस का सीक्वेंस है, ठीक है, 1 2 3, ये जो भी हमारा मैसेजेस का सीक्वेंस है, इसमें हमारा इंटरेस्ट क्या है, इसमें हमारा इंटरेस्ट क्या है कि हम देखना चाहते हैं कि ऑब्जेक्ट्स इस पर्टिकुलर ट्रांजेक्शन के अंदर किस तरह इंटरेक्ट कर रहे हैं. ठीक है, यानी कि जो फ्लो ऑफ मैसेजेस बिटवीन ऑब्जेक्ट्स है, वी आर इंटरेस्टेड इन दैट. ठीक है जी, वी आर नॉट लुकिंग फॉर टाइम ऑर्डरिंग, टाइम सीक्वेंस के अंदर इंटरेस्ट नहीं है हमारा, ऑब्जेक्ट सीक्वेंस के अंदर, जैसे कि किस सीक्वेंस के अंदर ये ऑब्जेक्ट्स आपस में कम्युनिकेट कर रहे हैं. ठीक है, तो मैसेजेस हमें यही बता रहे हैं कि हमारे ऑब्जेक्ट्स इस सीक्वेंस में एक दूसरे से आपस में बात कर रहे हैं, रादर देन इसको देख के हमें ये नहीं पता लगे कि टाइम ऑर्डरिंग क्या है. ऑब्वियसली टाइम ऑर्डरिंग भी इसी के साथ एसोसिएट की जा सकती है, लेकिन दैट इज नॉट द पॉइंट व्हेन वी आर ड्राइंग दीज कोलैबोरेशन डायग्राम्स एंड व्हेन वी आर नंबरिंग दीज मैसेजेस इन अ कोलैबोरेशन डायग्राम. ओके जी, सो लेट्स लुक एट फॉर्मली दैट व्हाट आर द डिफरेंट एंटिटीज इन अ कोलैबोरेशन डायग्राम. सो वी हैव दीज ऑब्जेक्ट्स. ठीक है, इट्स सेम, द रिप्रेजेंटेशन ऑफ द ऑब्जेक्ट्स इज द सेम एज वी यूज्ड टू डू इन द सिस्टम सीक्वेंस डायग्राम्स. देन वी हैव दीज मैसेजेस. ठीक है, और ये मैसेजेस हमारे नंबर्ड होते हैं. ठीक है, एंड देन वी हैव दीज लिंक्स. ठीक है, इसके अंदर क्या हो रहा है कि वी हैव एन एग्जाम्पल जिसके अंदर वी आर एंटरिंग एन ऑर्डर. ठीक है, तो पहली जब इस विंडो पे है तो यू आर प्रिपेयरिंग दिस ऑर्डर. ऑर्डर के ऊपर है, आपने ऑर्डर को प्रिपेयर किया, एंड ये बता रही है कि देर इज एन आइटरेशन. ठीक है, अब प्रोडक्ट ऑर्डर आपने स्टॉक आइटम के अंदर गया, यू वॉन्ट टू चेक कि आपके स्टॉक के अंदर वो चीज़ पड़ी हुई भी है कि नहीं पड़ी हुई. ठीक है, अगर आपका ये चेक ट्रू सही आ गया, ठीक है, तो आपने क्या कर दिया, आपने रीऑर्डर कर दिया उस आइटम को. ठीक है, और अदरवाइज यू डिलीवर दैट आइटम. ठीक है, यानी कि अगर वो आपके स्टॉक में चीज़ अवेलेबल है तो आपने क्या किया, उसको डिलीवर कर दिया आइटम को. अदरवाइज यू वॉन्ट टू रीऑर्डर अगर आपके स्टॉक में अवेलेबल नहीं है. बट द पॉइंट दैट वी आर ट्राइंग टू डिस्कस हियर इज द सिंटैक्स ऑफ कोलैबोरेशन डायग्राम. ठीक है जी, अब ये वाली जो चीज़ है ये सेल्फ कॉल है, जो कि हमने सिस्टम सीक्वेंस डायग्राम्स के अंदर भी देखी थी कि देर कैन बी सेल्फ कॉल्स टू अ सर्टेन ऑब्जेक्ट. सो वी कैन ऑल्सो डू दैट इन अ कोलैबोरेशन डायग्राम, बट दिस इज डन इन दिस वे. और ये जो नंबर्स हैं, ठीक है, दे डू शो द टाइम ऑर्डरिंग बिटवीन मैसेजेस, लेकिन अगेन आर फोकस इज नॉट ऑन दैट, आर फोकस इज ऑन अंडरस्टैंडिंग कि ये ऑब्जेक्ट्स किस सीक्वेंस में आप इसमें कम्युनिकेट कर रहे हैं. अच्छा जी, कोलैबोरेशन डायग्राम्स के जस्ट सी के हाउ दे लिंक अप विद द क्लास डायग्राम एंड द सीक्वेंस डायग्राम्स. अच्छा जी, क्लास डायग्राम्स दे इंडिकेट व्हाट क्लासेस आर पार्ट ऑफ आवर सिस्टम, व्हाट दे ऑफर एंड हाउ दे रिलेट, बट दे डोंट टेल अस हाउ दे कम्युनिकेट. ठीक है, कि क्लासेस हमें ये तो बताती हैं कि हमारे सिस्टम के अंदर कौन सी क्लासेस एग्जिस्ट करती हैं, हाउ आर दे रिलेटेड टू द अदर क्लासेस. ठीक है, जिस तरह हम सीआरसी कार्ड्स भी बनाते हैं तो उसमें हमें ये पता लग जाता है कि जिस तरह मैंने स्टूडेंट्स और कोर्स की आपको एग्जांपल दी थी रजिस्ट्रेशन के केस में, कि वेन एवर अ स्टूडेंट हैज टू रजिस्टर, तो ही वॉन्ट्स टू नो कि ये कोर्स का टाइम टेबल क्या है और कोर्स को पढ़ा कौन रहा है. ठीक है, नाउ वी डू नो दैट दीज टू क्लासेस आर रिलेटेड. ठीक है, लेकिन हमें ये नहीं पता कि ये कम्युनिकेट कैसे कर रहे हैं. ठीक है, कोलैबोरेशन डायग्राम्स शो हाउ ऑब्जेक्ट्स इंटरेक्ट एंड देयर रोल्स. ठीक है, दे आर वेरी सिमिलर टू सीक्वेंस डायग्राम्स. एक्चुअली दे आर कंसिडर्ड एज अ क्रॉस between the sequence diagrams and the class diagrams. ठीक है, sequence diagrams are arranged according to time and collaboration diagrams represent the structural organization of objects. और इन दोनों diagrams को हम क्या कहते हैं, interaction diagrams. ठीक है, now this slide was interesting कि हमें इसमें पता लग गया purpose. ये class diagram हमें बताती है हमारी classes क्या क्या है, and we do know when we make a class diagram of our system, या अपने software की हम class diagram बनाते हैं, हमें पता लग जाता है कि कौन से objects, कौन सी क्लासेस किस तरह रिलेटेड है, लेकिन जो इंटरेक्शन है ये नहीं पता लगता कि आपस में कम्युनिकेट कैसे करेंगे और उसकी ऑर्डरिंग क्या होगी, किस ऑर्डर में ऑब्जेक्ट्स आपस में कम्युनिकेट करेंगे. तो फॉर दैट पर्पस वी ड्रॉ दीज कोलैबोरेशन डायग्राम्स. ओके जी, नाउ दिस इज अनदर एग्जांपल ऑफ कोलैबोरेशन डायग्राम्स. ठीक है, एंड लेट्स हैव क्विकली अ लुक एट यू नो व्हाट वी आर डूइंग हियर. ओके, दिस इज अनदर एग्जांपल ऑफ collaboration diagram, here we are basically trying to add subject, you know, we are trying to draw this particular scenario. Okay, so we have a URS database, okay, and we are trying to add another subject,
into this database. So what is happening, we have a, first of all we have a process command, ठीक है जी, और हमारे पास जो भी कमांड आई, सबसे पहले हमने इस डेटाबेस के अंदर क्या किया, हमने उस कमांड को समझना है कि वो कमांड है क्या, ठीक है. सो दिस इज द फर्स्ट थिंग दैट वी आर डूइंग विच इज़ अ सेल्फ कॉल, ठीक है. अब सेकेंड कॉल जो है वो हमने चेक करना है कि जो भी हमारे पास ये कमांड आई थी, ठीक है, ऐड सब्जेक्ट की, अगर ये जो कमांड ऐड सब्जेक्ट की आई है तो फिर इस वाली क्लास के पास जाना है, क्योंकि पहले हमारे पास कमांड आई, हमने उस कमांड को पार्स करना है कि ये रिक्वेस्ट किस चीज़ की आई है, देन वी विल गो टू दैट पर्टिकुलर क्लास, ठीक है. अगर तो वो इसी का है तो हमने तीसरा इसको क्या मैसेज दे दिया, हमने कह दिया जी अब इसको एग्जीक्यूट करें, ठीक है. जब एग्जीक्यूट करने की बात की तो हम क्या कर रहे हैं, हम जो हमने सब्जेक्ट ऐड करना है उसकी कोई आईडी और उसका नाम किया और हमने उस सब्जेक्ट को ऐड कर दिया, ठीक है. ये न्यू का क्या मतलब है कि हमने नया ऑब्जेक्ट, एक नया एक उसका इंस्टेंस क्रिएट कर दिया, ठीक है. इसी तरह इसको भी नोटिफिकेशन चला गया कि वो डेटाबेस के अंदर भी अपडेट हो जाए. नाउ दिस इज़ अगेन अ वेरी सिंपल सिनेरियो कि हमने क्या किया कि हमारे पास पहले एक कमांड आई, डेटाबेस के पास एक क्वेरी आई, एंड वी ट्राई टू फिगर आउट व्हाट द क्वेरी इज एंड व्हाट वी आर ट्राइंग टू रिक्वेस्ट, एंड डिपेंडिंग ऑन द रिक्वेस्ट वी गो इनटू दैट पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट एंड वी क्रिएटेड अ न्यू ऑब्जेक्ट, जिस हमने एक नया सब्जेक्ट क्रिएट किया, ठीक है, विच हैज अ सेपरेट आईडी एंड अ सेपरेट नेम, और वी आर अपडेटिंग आवर डेटाबेस एज वेल, जिसको हमने कहा है कि जी सब्जेक्ट वन जो कि हमने यहाँ पर क्रिएट किया है, ये हमारे डेटाबेस के अंदर एक नई चीज़ क्रिएट हुई है, ठीक. तो इसके अंदर ऑल दो वी न्यू के इन आर सिस्टम वी हैव दीज क्लासेस एंड दीज क्लासेस दे आर रिलेटेड टू ईच अदर, लेकिन इन वट ऑर्डर दे कम्युनिकेट विद ईच अदर दैट वी डिड नॉट नो, एंड थ्रू दिस कोलैबोरेशन डायग्राम नाउ वी नो के वट इज द सीक्वेंस इन विच दीज ऑब्जेक्ट्स दे आर कम्युनिकेटिंग विद ईच अदर, ठीक है. सो फर्स्ट ऑफ ऑल प्रोसेस कमांड की रिक्वेस्ट आती है, देन वी पार्स द कमांड टू ट्राई टू अंडरस्टैंड के वट इज दिस कमांड, एंड इफ द कमांड इज सर्टन देन वी गो टू दैट पर्टिकुलर क्लास, जिस तरह इस पर्टिकुलर केस के अंदर ऐड सब्जेक्ट की थी, तो वी गो टू ऐड सब्जेक्ट कमांड प्रोसेसिंग क्लास, और देन वी एग्जीक्यूट दैट कमांड, ऑन द बेसिस ऑफ दैट वी क्रिएट अ न्यू इंस्टेंस ऑफ अ क्लास, ठीक है, और उसी जो हमने नया इंस्टेंस क्रिएट किया है वी हैव टू अपडेट अ डेटाबेस एज़ वेल ऑन दैट, ठीक है. तो 3.1 और 3.2 के अंदर वी आर बेसिकली 3.1 के अंदर वी क्रिएटिंग न्यू इंस्टेंस और 3.2 के अंदर वी आर अपडेटिंग अ डेटाबेस. ओके जी, अब अगर इसी की बेसिस के ऊपर आप अपनी क्लास का स्ट्रक्चर देखें कि क्या होगा, ठीक है, जिस तरह हमारी जो क्लास है ये URS डेटाबेस, ठीक है, उसके अंदर हो क्या रहा है, वी हैव अ प्राइवेट, वी हैव दीज वेरिएबल्स, ठीक है, ये दोनों हमारे तीन हमारे प्राइवेट मेंबर्स हैं, ठीक है, एक हमारा है जो कि कमांड को पार्स करता है, ठीक है, और दो हमारे हैं, एक तो कमांड एन और कमांड ए, ठीक है, दो हमारे ये मेंबर्स, और तीसरा प्रोसेस कमांड का है विच इज़ अ पब्लिक फंक्शन, ठीक है, और प्रोसेस कमांड के अंदर पहले वो पार्स कमांड करता है एंड देन इट बेसिकली कॉल दिस प्रोसेस कमांड. तो देखेंगे दिस कोलैबोरेशन डायग्राम हाउ हेल्पफुल इज दैट दैट वी कैन एक्चुअली नो द इंटरनल्स ऑफ आर क्लास व्हेन यू ड्रॉ दीज कोलैबोरेशन डायग्राम्स, ठीक है, क्योंकि हमें पता लग जाता है. अब इस फंक्शन को पब्लिक बनाने का मकसद क्या है कि वी नो कि द अदर क्लासेस दे वुड बी इंटरेक्टिंग विद दिस क्लास थ्रू दिस प्रोसेस कमांड फंक्शन, ठीक है. जिस तरह ये अगर आप देखें कि ये प्रोसेस कमांड की कॉल आई है इसको बाहर से, ठीक है, नाउ दिस इज एन एक्सटर्नल कॉल एंड दैट्स व्हाई दिस फंक्शन इज पब्लिक. हमने प्रोसेस कमांड को पब्लिक क्यों किया, क्योंकि द कॉल इज कमिंग फ्रॉम समवेयर एल्स, इट इज़ नॉट एन इंटरनल कॉल. और इंटरनल कॉल कौन सी है, पार्स कमांड की, जिसके ऊपर हमने देखा कि ये इंटरनल कॉल है, ये सेल्फ कॉल थी, ठीक है. तो सेल्फ कॉल किया है, इट्स बेसिकली अ प्राइवेट मेंबर, जो कि पार्स कमांड है, ये हमारा प्राइवेट मेंबर है. So you can see through these diagrams, we actually know the kind of communication that different classes would have, and through this communication, we can annotate the structure. Or हम अपनी classes को private, public members भी define कर सकते हैं, क्योंकि we actually know के किस तरह की call है, उसकी basis पे हमें पता लग जाती है whether some member would be private or public. ठीक है? Now this is very interesting. और इसी को हम अगर आगे लेकर चलें, जिस तरह हमारा database था, ठीक है? और डेटाबेस के अंदर हमारी ये दो चीज़ें थी, ठीक है. अब जब आप पार्स कमांड कर रहे हैं तो इफ़ कमांड एन इज इक्वल टू ऐड सब, जो कि हमने कहा था कि ये ऐड सब कमांड है, ठीक है, तो एक नया इंस्टेंस इन्होंने क्रिएट कर दिया इसका, ठीक है, ठीक है. नाउ वी हैड अ क्लास विच इज़ बेसिकली जस्ट फॉर प्रोसेसिंग दिस ऐड सब कमांड, ठीक है. हमने क्या किया कि जो हमारे पास ये कमांड आई थी CMDA, और उसकी बेसिस के ऊपर हमने एक नया पूरा एक ऑब्जेक्ट ही क्रिएट कर दिया ए कर, ओके जी. सो कोलैबोरेशन डायग्राम हमें क्या बताती है, इट शोज द ट्रांजिएंट लिंक्स दैट एग्जिस्ट बिटवीन ऑब्जेक्ट्स, ठीक है. दो तरह के लिंक्स होते हैं, वन इज कॉल्ड सेल्फ लिंक, ठीक है, अ मैसेज फ्रॉम ऑब्जेक्ट टू इट्सेल्फ,
local a message sent due to the object being defined as a local variable in the method, or parameter the object reference was sent as a parameter to the method, or global the object is global. ठीक है, now this is very important. You have self a message from object to itself. ठीक है, local a message sent due to the object being defined as the local variable in the method. Third is the parameter, the object reference was sent as a parameter to the method. ठीक है, and the object is global. ओके जी, so in terms of the UML we will try to cover these four following things. This was the second thing in the list of contents for today's lecture, that we will see the UML, how in the UML we draw these collaboration diagrams. We will see the collaboration diagram semantics, we'll see the notations, we'll do some examples, and we'll discuss some of the issues with collaboration diagrams. Okay ji, now in the broad category of models that we do in software engineering, then collaboration diagram, it falls, it is known as one of the diagrams that we create when we do the behavioral modeling. ठीक है, so it's the member of the behavioral group of diagrams, as well as the sequence, state chart, and activity diagrams. Okay जी, and the behavioral diagrams and the description includes the static structural description on the participants, which is objects or classes in this case, dynamic descriptions on the execution of actions, which is the interaction between objects in this case, and the set of the participant interactions which are meaningful in a context. और जो पूरी की पूरी आपके जो static और dynamic members को मिलाते हैं, जब आप ठीक है, जिस तरह हमारे केस के अंदर जब हम classes और उसके दरमियान interactions बनाते हैं, तो हमें पता लगता है कि हमारा system collaborate कैसे कर रहा है. ठीक है जी, या different objects हमारे system के आपस में कैसे बातचीत कर रहे हैं. ठीक है, what is the purpose, ठीक है जी, of collaboration diagram? It models the exchange of messages between objects to achieve something. They can be attached to operation or use case class. Parameterized collaboration can be reused, can assist in defining the structural aspects of a design pattern. ठीक है, this is very interesting. Although we are not covering design patterns here, lekin as I said to you when we discussed the last example, ke through these collaboration diagrams we can define the structure. ठीक है, हमने जो हमारे वी कैन एक्चुअली डिफाइन द स्ट्रक्चर ऑफ इवन कंप्लीट क्लासेस. ठीक है, क्योंकि हमें पता लग जाता है कि कौन से ऑब्जेक्ट्स आपको आपको मैसेजेस के ऊपर सेल्फ कॉल्स जा रही हैं, कौन सी पैरामीटराइज कॉल जा रही है, तो वी गेट टू नो या कौन से ग्लोबल ऑब्जेक्ट्स है. ठीक है, तो इसकी वजह से हमें पता लग जाता है कि कौन से ऑब्जेक्ट्स आप इसमें किस तरह कम्युनिकेट कर रहे हैं, और कौन से फंक्शन हमारे पब्लिक होंगे, कौन से प्राइवेट होंगे. ठीक है, सो वी कैन डिफाइन द डाटा स्ट्रक्चर्स विद द हेल्प ऑफ दीज कोलैबोरेशन डायग्राम्स. ओके जी, सो कोलैबोरेशन डायग्राम दे रिप्रेजेंट द इंटरेक्शन. ठीक है, ये चीज़ तो हमें पता लगी शुरू में, क्योंकि दिस इज वन ऑफ द इंटरेक्शन डायग्राम दैट वी हैव कवर्ड, द अदर वन इज सिस्टम सीक्वेंस डायग्राम्स. कोलैबोरेशन में होता क्या है कि शो सेट ऑफ ऑब्जेक्ट्स एंड देयर इंटरेक्शंस इन अ स्पेसिफिक कॉन्टेक्स्ट. इंटरेक्शन क्या होती है जी, सेट ऑफ मैसेजेस एक्सचेंज इन अ कोलैबोरेशन टू प्रोड्यूस अ डिजायर्ड रिजल्ट. और ऑब्जेक्ट्स को हम कैसे शो करते हैं, ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया कि रेक्टेंगल्स के थ्रू हम शो करते हैं. ठीक है जी, ऑब्जेक्ट नेम और क्लास नेम, ऑब्जेक्ट नेम ऑप्शनल होता है, इट स्टार्ट्स विद अ लोअर केस लेटर, और क्लास नेम मैंडेटरी होता है, स्टार्ट्स विद एन अपर केस लेटर. ऑब्जेक्ट्स कनेक्टेड बाय लाइंस एंड यूजर स्टिक मैन कैन अपीयर. ठीक है जी, अच्छा जी, और ये चीज़ें ज़रा जहन में रखिएगा कि ये हमने सिस्टम सीक्वेंस डायग्राम्स के अंदर भी की थी कि ऑब्जेक्ट्स को हम हमेशा इस स्क्वायर्स रेक्टेंगल से शो करते हैं, और जो चीज़ इसके अंदर मैंडेटरी है वो है क्लास का नाम. ठीक है, ये जो क्लास नेम है ये आपका हर दफ़ा होना चाहिए, दिस इज़ मैंडेटरी. ठीक है, यहाँ पर जो ऑब्जेक्ट का नाम आना है दिस इज़ ऑप्शनल, एंड दिस वाज़ द केस इन सिस्टम सीक्वेंस डायग्राम एज वेल, कि हमारा जो क्लास ऑब्जेक्ट का नाम था दैट वाज़ ऑप्शनल. ओके जी, और मैसेजेस कैसे होते हैं, मैसेजेस आर लेबल्ड विद सी एंड जावा फंक्शन कॉल्स, फॉलोड बाय राउंड ब्रैकेट्स एंड कैन हैव पैरामीटर्स एंड रिटर्न वैल्यूज, आर फॉलोड बाय एन एरो टू शो डायरेक्शनल डायरेक्शन. इंटरनल मैसेजेस आर नंबर्ड स्टार्टिंग फ्रॉम वन. ठीक है जी, पहली बात तो ये है कि जो मैसेजेस होते हैं दे हैव लेबल्स. ठीक है, एज वी डिस्कस इन सिस्टम सीक्वेंस डायग्राम दैट इज अ मस्ट. फिर जिस तरह सी और जावा की फंक्शन कॉल्स होती हैं कि हर मैसेजेस के बाद उसकी लिस्ट ऑफ पैरामीटर्स होती है. ठीक है, तो हम कोलैबोरेशन डायग्राम के अंदर बिल्कुल उसी तरह से यहाँ पे पैरामीटर्स भी लिख सकते हैं, जिसको हम कह सकते हैं जी पैराम वन, पैराम टू, जो कि बता रहा है कि इस मैसेज के ये पैरामीटर्स हैं. और फिर हम मैसेजेस को सीक्वेंस नंबर के साथ एनोटेट कर देते हैं. ठीक है, जो कि बताते हैं कि कौन सा वाला इस पूरी इंटरेक्शन के अंदर जो हम कोलैबोरेशन हमें शो कर रहा है, पहला मैसेज कौन से ऑब्जेक्ट से किस ऑब्जेक्ट को गया था. ठीक है,
अच्छा जी, एंड देन वी एसोसिएट द डायरेक्शन विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट हर मैसेज के साथ. मैसेज तो हमने सिर्फ ये ऑब्जेक्ट्स के दरमियान क्योंकि हम शो कर रहे हैं तो हम इसके ऊपर डायरेक्शन नहीं देते, लेकिन मैसेज के ऊपर हम डायरेक्शन दे देते हैं. वो डायरेक्शन क्या बताती है कि ये किस क्लास से किस दूसरी क्लास को जा रहा है मैसेज. ओके जी, सो दिस इज एन अगेन अ कोलैबोरेशन डायग्राम एग्जांपल. सिनेरियो क्या है कि यू आर रिफ्रेशिंग द आइकॉन्स इन अ फोल्डर विंडो. ठीक है, सो व्हाट्स हैपनिंग हियर दैट वी इट स्टार्ट्स विद दिस रिफ्रेश कॉल, यानी कि जो पहला मैसेज आया दैट इज रिफ्रेश. अगर आपको याद हो हमने कहा था कि एक सिस्टम सीक्वेंस डायग्राम आपकी हमेशा स्टार्ट होती है जिसको हम कहते हैं फाउंड मैसेज. ठीक है, सो देर इज एन एरो कमिंग इन टू द सीक्वेंस डायग्राम जिसकी बेसिस के ऊपर आपकी पूरी सीक्वेंस डायग्राम स्टार्ट हो जाती है. सो मे बी दिस इज द सेम थिंग हैपनिंग हियर. ठीक है, सो वी हैव दिस रेंडरर जिसको मैसेज आया रिफ्रेश का. ठीक है, अब रेंडरर दीज आर ऑल क्लासेस. ठीक है, ये अगर आप देखें अब यहाँ पे हमें इंस्टेंस बनाने की क्या ज़रूरत थी. ठीक है, रेंडर के केस में उसका इंस्टेंस ज़रूरी नहीं है क्योंकि रेंडर इज समथिंग विच इज यू नो रेंडरिंग ऑल द थिंग्स. लेकिन विंडोज़ के केस के अंदर हमने ऑब्जेक्ट बनाने का मकसद क्या है कि हम एक पर्टिकुलर इंस्टेंस ऑफ क्लास विंडो इज बीइंग रिफ्रेश्ड. ठीक है, तो दैट्स वाई यहाँ पे इसका ऑब्जेक्ट लिखने से क्योंकि हमारा ये पूरा सिनेरियो जरा क्लियर हो जाता है. दैट्स वाई आई हैव रिटन द नेम ऑफ द ऑब्जेक्ट. ठीक है, हो क्या रहा है कि रिफ्रेश आइकन्स की कमांड आई है एक पर्टिकुलर विंडो के लिए. अब हमने ये जो ऑब्जेक्ट का नाम था एज ए पैरामीटर हमने पास कर दिया. ठीक है, अभी आइकॉन मैनेजर की क्लास क्या कर रही है. वॉट इट्स डूइंग इट्स बेसिकली क्रिएटिंग आइकॉन्स. ठीक है, जब आपने क्रिएट किया नया आइकॉन तो आपने बिट मैप जनरेटर की क्लास को कॉल किया जिसने कि बेसिकली आपके उस आइकन को क्रिएट किया. फिर ये जो विंडो की है ये क्या कर रही है कि इट्स डूइंग ऐड सेल्फ. ठीक है, यानी कि ये अपने उसी ऑब्जेक्ट के अंदर नया आइकॉन ऐड कर रही है. ठीक है, सो बेसिकली दिस इज अगेन अ कोलैबोरेशन डायग्राम जो कि आपको बताती है कि जब व्हेन यू विल एक्चुअली राइट द कोड फॉर इट द व्हाट विल बी द स्ट्रक्चर ऑफ द डिजाइन पैटर्न दैट यू विल हैव. ठीक है, सो विद द हेल्प ऑफ दिस कोलैबोरेशन डायग्राम इस एग्जाम्पल से भी हमें पता लग जाता है कि हमारी मैसेज पासिंग कैसे हो रही है डिफरेंट क्लासेस के दरमियान या डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स के दरमियान. ओके जी, नाउ लेट्स लुक एट दैट कि हम अपने मैसेजेस को कैसे एनोटेट कर सकते हैं. ठीक है, मैसेजेस के अंदर आपके गार्ड आ सकता है. ठीक है, दिस इज अगेन सेम टू द सीक्वेंस डायग्राम्स कि आपके हर मैसेज से पहले एक स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर आप कोई भी कंडीशन लिख सकते हैं. ठीक है, और ये कंडीशन जब ट्रू होती है तब वो मैसेज ऑब्जेक्ट्स के दरमियान जाएगा. ठीक है, देन यू कैन हैव द सीक्वेंस नंबर जो कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ बार बार. ठीक है, एंड देन हम इसके साथ कोई रिटर्न वैल्यू भी एसोसिएट कर सकते हैं. मैसेज नेम के बाद अगर इक्वल टू का साइन आ जाएगा तो उसका मतलब होगा कि कोई रिटर्न वैल्यू भी आएगी. ओके जी, व्हाट आर द इश्यूज विद कोलैबोरेशन डायग्राम. ठीक है जी, नेम सेपरेटेड बाय कॉमास विद राउंड ब्रैकेट्स टाइप ऑफ द मैसेज फ्लोस. Or we have these synchronous asynchronous messages between different objects. We can also show multiplicity of the objects. देखिए, ओके जी, इस तरह ये देखें कि अगर आपको क्लास डायग्राम्स याद हों तो क्लास डायग्राम के अंदर हम ये वाला काम कर सकते हैं कि what is the relation between these two classes, whether it's one to many or zero to one, you know, what is it, we can do that. So similar is the case in a collaboration diagram, we can have this information. Then what's the issue? The issue is that how can messages sent to a multiplicity of objects be represented? Okay, we'll have a look at that. Acha, now remember this issue and then when we discuss in the following slides, you should get an answer to that. Acha ji, so aapke jo simple type ke messages hote hain, okay, they are normally shown like that. Okay, they indicate the flow of control. Sender waits until the receiver processes message, or by default this is the kind of message that is sent and shown by an empty arrow. ठीक है, यानी कि जो आपका arrow head है that is empty. So this is a simple message. जो आपकी synchronous call होती है it indicates nested flow of control. ठीक है, used to ensure that the state cannot be compromised by external factors. For example, not interrupted by operating system. यानी कि जिस भी object से जब ये वाला message चला गया, ठीक है, तो इसका मतलब ये है कि अब आगे जितने भी मैसेज होंगे वो सारे नेस्टेड हैं. ठीक है, यानी कि ये वाला क्लास अब उस वक्त तक वेट कर रही है, इसको इंटरप्ट नहीं किया जा सकता जब तक कि ये वाला काम पूरा ना हो जाए. ठीक है,
एंड इट इज़ शोन बाई दिस फिल्ड एरो. ठीक है, दिस इज हाउ सिंक्रोनस मैसेजेस आर शोन. ठीक है, ए सिंक्रोनस मैसेजेस दीज आर नॉर्मली सिग्नल्स. ठीक है, एक क्लास मल्टीपल क्लासेस को शायद सिग्नल भेज सकती है. तो ए सिंक्रोनस मैसेजेस को हम इस तरह हाफ एम टी एरो से नॉर्मली शो करते हैं. ओके, अच्छा, नाउ वी सेड कि वी कैन हैव मल्टीप्लिसिटी, वी कैन शो द मल्टीप्लिसिटी इन द कोलैबोरेशन डायग्राम्स. तो इस केस के अंदर व्हाट्स हैपनिंग इज कि अ सर्वर ऑब्जेक्ट्स नीड्स टू सेंड अ मैसेज टू ईच यूजर लॉग्ड इन एंड अनदर मैसेज टू द ऑडिट ऑब्जेक्ट विच कीप्स अ ट्रैक ऑफ मैसेज सेंट. ठीक है, अब ये देखें कि यहाँ पे ये सेंड वार्निंग करना चाहता है और इसने ये जितने यूजर्स हैं सबको वार्निंग भेजनी है. ठीक है, तो अगेन जो हमने शुरू में देखा था कि व्हाट विल हैपन कि अगर आपने एक ही मैसेज मल्टीपल लोगों को भेजना है, तो ये देखें यहाँ पे अब हमारा रिलेशन क्या बन गया कि एडमिन का यूजर के साथ वन टू मैनी का रिलेशनशिप है. एडमिन तो एक ही है, लेकिन देयर विल कैन बी मल्टीपल यूजर्स हु आर लॉग्ड इन. तो व्हेन ही सेंड दिस मैसेज सेंड वार्निंग, तो दिस रिप्रेजेंटेशन इट शोज के द मैसेज इज सेंड टू ऑल द यूजर्स हु आर लॉग्ड इन. सिमिलरली हमने यहाँ पर जब देख रहे हैं हम, तो ये वाला जो सेंड मैसेज है, अगेन दिस इज अ मैसेज टू दिस ऑडिट, लेकिन इसके अंदर वी आर जस्ट रिकॉर्डिंग इट. ठीक है, दिस इज नॉट सेंड टू ऑडिट की एक ही इंस्टेंस है जिसको आप बस भेज रहे हैं. वेयर इज इन केस ऑफ यूजर यू हैव मल्टीपल इंस्टेंसेज और यू आर सेंडिंग दिस टू एवरी इंस्टेंस. ठीक है जी, हु इज लॉग्ड इन इनटू द सिस्टम. ओके जी, दिस इज एन अदर एग्जाम्पल ऑफ कोलैबोरेशन डायग्राम. अच्छा, इसके अंदर अगर आप देखें तो इसके अंदर अगेन ये हमने वही जो हमने शुरू में एक पिछले लेक्चर के अंदर वी सॉ एन एग्जांपल के हाउ यू मेक अ फोन कॉल. ठीक है, तो व्हाट वी यूज्ड टू, उसके अंदर हमारा जो सीक्वेंस डायग्राम बनी थी वो जिस तरह से बनी थी कि वी हैड अ कॉलर एंड वी हैड फोन. ठीक है, एंड वी हैव रेसिपिएंट. और जो कॉलर था ही वॉज बेसिकली डूइंग यू नो डिफरेंट थिंग्स फ़ोन के साथ, और फ़ोन से इसको रिप्लाई आ रहे थे. एंड जब रिंग गई तो इधर भी चली गई, इधर बेसिकली रिंग टोन गई और इधर डायल टोन आ गई. ठीक है, एंड देन यू बेसिकली स्टार्टेड कम्युनिकेटिंग. दिस वाज द सीक्वेंस डायग्राम दैट वी डिड इन द प्रीवियस लेक्चर, एंड दिस इज द कोलैबोरेशन डायग्राम फॉर दैट. सो द फर्स्ट थिंग दैट इज हैपनिंग इज वी व्हाट आर द ऑब्जेक्ट्स इन दिस केस. वी हैव द बटन्स ऑन द फोन, वी हैव द डायलर. ठीक है, वी हैव द स्पीकर. ठीक है, वी हैव द सेलुलर रेडियो डिस्प्ले एंड द सेंड बटन. ठीक है, अब इसके अंदर हो क्या रहा है कि सबसे पहले हमने बटन्स कौन से पहले दबाने शुरू किए, जो कि डायल तो नंबर दबाना शुरू कर दिया. ठीक है, अब ये यहाँ पे ये जो स्टैरिक है, दिस इज एक्चुअली टेलिंग कि आप उस वक्त तक नंबर दबाते जा रहे हैं डायलर के ऊपर जब तक कि आपका नंबर कंप्लीट नहीं हो गया. ठीक है, अब और अगेन दीज आर नॉर्मल मैसेजेस. हम वी आर नॉट सेइंग कि दीज आर सिंक्रोनस एसिंक्रोनस मैसेजेस, ये दीज आर सिंपल मैसेजेस दैट वी आर शोइंग इन दिस कोलैबोरेशन डायग्राम. जब आपका नंबर मिल गया तो आपने सेंड वाला बटन दबा दिया. सेंड का बटन क्या इंडिकेट करेगा कि अब आपका नंबर कंप्लीट हो गया. ठीक है, अब इसके बाद आपको नया काम जो करना है दैट शुड बी 2.1 और समथिंग. ठीक है, और जब आप नंबर मिलाना शुरू किया था आपने, फॉर एग्जांपल योर नंबर वाज 212 लेट्स से, जब आपने 2 मिलाया तो उसके बाद एक तो क्या हुआ कि आपका डिस्प्ले डिजिट आपके डिस्प्ले के ऊपर एक तो 2 आ गया. ठीक है, दूसरा काम क्या हुआ कि आपके स्पीकर में से या आपके जो फ़ोन के अंदर से जो टोन आ रही थी, जो डायल टोन थी, वो आना बंद हो गई. ठीक है, क्योंकि आपने अब एक नंबर मिलाना शुरू कर दिया. तो दिस 1.1 एंड 1.2 दे आर स्टार्टेड व्हेन यू हैव स्टार्टेड प्रेसिंग दोज बटन्स. ठीक है, और जब आपने सेंड दबाया तो क्या हुआ, आप कनेक्ट कर रहे हैं. ठीक है, और जब आपने ये किया तो आपका डिस्प्ले को भी क्या शो करना है कि यू आर यूजिंग द फ़ोन. ठीक है, सो वंस अगेन अगर आप इस कोलैबोरेशन डायग्राम को भी देखें, तो अगेन व्हाट वी आर ट्राइंग टू डू हेयर, वी आर ट्राइंग टू रिकॉर्ड के हाउ द डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स, ठीक है, दे आर कम्युनिकेटिंग विद और दे आर इंटरेक्टिंग विद ईच अदर. ओके जी, दिस इज अनदर एग्जाम्पल ऑफ कोलैबोरेशन डायग्राम. इट इज ऑफ डिजिटल साउंड रिकॉर्डर. ठीक है, इसके अंदर द क्लासेस दैट वी हैव अ क्लॉक व्यू, वी हैव अलार्म क्लॉक एंड द सेटिंग टाइम यूजर मोड. We have the graphic context, we have display, keyboard, event proxy, and the user interface. You know, so these are the different classes or the different objects in this case. अच्छा, एक चीज़ जो बड़ी interesting है collaboration diagrams के अंदर, जो कि हमने शायद पहले भी discuss की थी, लेकिन I want to emphasize that again, कि you know, we have these classes. ठीक है, तो अगर हम इसके ऊपर से ये सारे messages हटा लें, ये जितनी भी numbered items हैं और ये arrows हैं, तो it is essentially a class diagram. ठीक है, क्योंकि ये जो लिंक्स हैं बिटवीन, जो कि इन
रेक्टेंगल्स को आपस में जोड़ रहे हैं, यू नो दीज लिंक्स, ठीक है, जिससे मैंने एक को ये हाईलाइट करने की कोशिश की है, दिस दीज आर ऑल एसोसिएशंस, ठीक है। ये हमने कहा था कि कोलैबोरेशन डायग्राम के अंदर तीन चीज़ें होती हैं, वी हैव दोज क्लासेस, वी हैव एसोसिएशंस बिटवीन डिफरेंट क्लासेस विच आर यू नो दीज लिंक्स, एंड देन द मैसेजेस फ्लो ऑन दीज एसोसिएशंस और ऑन दीज और थ्रू दीज लिंक्स, ठीक है। तो लेट्स क्विकली सी कि ये कोलैबोरेशन डायग्राम क्या कर रही है, ठीक है। सो एज सून एज अ की इज प्रेस्ड ऑन द कीबोर्ड, तो अ मैसेज इज सेंट फ्रॉम द कीबोर्ड टू इवेंट प्रॉक्सी, विच बेसिकली सेज कि व्हाट इज द इवेंट, ठीक है, व्हाट हैज हैपेंड थ्रू द कीबोर्ड, ठीक है। अब यूजर इंटरफेस क्या कर रहा है, यूजर इंटरफेस से एक मैसेज जा रहा है इवेंट प्रॉक्सी को, विच इज बेसिकली इट इज कॉन्टिन्यूसली पोलिंग फॉर गेट इवेंट, ठीक है, कि व्हाट इज द न्यू इवेंट, टेल मी द न्यू इवेंट, ठीक है। अब यूजर इंटरफेस को जैसे ही वो नया इवेंट मिल गया तो उसने क्या कर दिया, इट इज बेसिकली अपडेटिंग इट, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर जो की थी वो अप की थी, ठीक है, इसके अंदर जिस तरह की इज इक्वल टू अप, तो इट इज बेसिकली सेटिंग टाइम यूजर मोड, तो वो एक उस पर्टिकुलर क्लास की तरफ चला गया विच इज सेटिंग द टाइम यूजर मोड, ठीक है। और जब ये काम करना था तो द नेक्स्ट मैसेज इज बेसिकली टू अलार्म क्लॉक विच इज सेइंग सेट टाइम, ठीक है, और अगेन अलार्म क्लॉक की तरफ से एक मैसेज आ गया जो कि इवेंट प्रॉक्सी है, विच इज बेसिकली कलेक्टिंग ऑल द इवेंट्स विच इज इन दिस केस पोस्ट इवेंट, और वो नया टाइम आ गया कि क्या नया टाइम अपसेट करने जा रहे हैं, एक तो ये मैसेज आया, ठीक है। और अगेन यूजर इंटरफेस इज कॉन्टिन्यूसली पोलिंग, तो उसने क्या किया, गेट इवेंट किया, उसको पता लगा कि यार अच्छा ये नया इवेंट ही आ गया, देन इट सेंट एन अपडेट टू द क्लॉक व्यू, ठीक है, और क्लॉक व्यू ने क्या किया, वो टाइम गेट किया फ्रॉम द अलार्म क्लॉक, और ग्राफिक कॉन्टेक्स्ट के अंदर इट इज बेसिकली ड्रॉन दैट, ठीक है। तो अगेन द इम्पॉर्टेंट थिंग दैट आई एम ट्राइंग टू एम्फसाइज हेयर इज दैट वट एवर व्यू यू हैव और वट एवर क्लासेज यू हैव, ठीक है, द कोलैबोरेशन डायग्राम इट जस्ट रिप्रेजेंट्स, कोई भी आप एक सिनेरियो उठा लें, ठीक है, जिस तरह अभी कुछ एग्जांपल्स करेंगे वही एग्जांपल्स जो हमने शायद पिछले लेक्चर में भी की थी, जिसके अंदर एक हमने किया था एटीएम से कैश विड्रॉ करने वाली एग्जांपल, एंड मे बी द अदर वन वी विल लुक एट इज द पेशेंट मैनेजमेंट सिस्टम, जिसमें पेशेंट डॉक्टर के साथ अपॉइंटमेंट बुक कराने की कोशिश करें, विल डू दैट एग्जांपल्स, एंड यू विल सी के द पर्पज ऑफ कोलैबोरेशन डायग्राम इज नॉट टू गेट कि कौन सा मैसेज किस ऑर्डर, वी वॉन्ट टू नो द इंटरेक्शन बिटवीन द ऑब्जेक्ट्स, दिस इज द बेसिक पर्पज, ठीक है। लेकिन उस इंटरेक्शन को हम उससे हमें यह भी पता लग जाता है कि ये कॉल्स का फ्लो क्या होगा, किस ऑब्जेक्ट से किस दूसरे ऑब्जेक्ट को कॉल किस तरह से जाएगी और कैसे जाएगी, और सेल्फ कॉल्स जो होंगी वो कहां कहां पे होंगी, ठीक है। तो दिस हेल्प्स अस इन डिफाइनिंग द इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ आवर क्लासेस एज़ वेल, ठीक है। ओके जी, नाउ लेट्स लुक एट दिस डायग्राम एंड देन इट विल फॉलो, विल डू आर ओन एग्जांपल्स आफ्टर दैट, विल डू मोर एग्जांपल्स जो कि विल डू आर एग्जांपल्स जो कि हमने पिछले लेक्चर में की थी, विल डू दोज एग्जांपल्स आफ्टर दिस, ठीक है। नाउ दिस इज दैट, इसके अंदर ये हमारी जो क्लास है दैट इज यूजर इंटरफेस, ठीक है, और ये हमारी वो पर्टिकुलर विंडो है, ठीक है, और जो इसमें टॉप लेवल का मैसेज है वी हैव असाइंड इट नंबर 1.1, ठीक है, ठीक है। और अगर आप निचले मैसेजेस को देखें तो एडिशनल डॉट्स पर लेवल अवे फ्रॉम द यूजर इंटरफेस, इसके अंदर जितने भी आपके जैसा 1.1.1 जो है दैट इज़ अ नेक्स्ट लेवल, फॉर एग्जांपल उसके ऊपर एक नई विंडो लेट से खुल जाती है, ठीक है। तो दीज मैसेजेस एक्चुअली आर शोइंग दैट, ठीक है। सो पहला मैसेज क्या आया यूजर इंटरफेस के ऊपर, आपने क्या किया, मेक रिजर्वेशन की रिक्वेस्ट कर दी, ठीक है। वो रिजर्वेशन की रिक्वेस्ट क्या गई, किसी भी होटल चेन में से उसकी एक चेन को आपने पिक किया और फिर आपने उसका एक पर्टिकुलर होटल को पिक कर लिया। फॉर एग्जांपल हमारे जो चेन ऑफ होटल्स हैं उसके अंदर मैरियट की पूरी चेन ऑफ होटल्स है, सेरिना की चेन ऑफ होटल्स है, पीसी की चेन ऑफ होटल्स है। फॉर एग्जांपल आप पीसी भूरबन के अंदर जाके बुकिंग करना चाह रहे हैं, ठीक है, तो पहले आपने चेन पिक की, देन यू सेंड द सेम रिजर्वेशन रिक्वेस्ट टू अ पर्टिकुलर होटल विच इज़ इन भूरबन, ठीक है। अब यहाँ पे गई तो उसके बाद आपने क्या किया, अब आपके मैसेजेस जनरेट हुए, पहला तो आपने चेक किया कि इज रूम, ठीक है, पहली बात तो आपने चेक की कि रूम अवेलेबल है कि नहीं है, ठीक है। और एक और कॉल क्या हो रही है कि आप हर दिन हर रूम के लिए, अगर आप ये वाला मैसेज देखें, दिस इज़ अ वेरी इंटरेस्टिंग मैसेज, ये जो आखिर में मैसेज लिखा हुआ है इसको आई विल राइट इट हियर एज वेल, कि जब आपने एक पर्टिकुलर होटल को रूम रिजर्वेशन की रिक्वेस्ट की तो एक चीज़ तो वो रिजर्वेशन करने से पहले चेक करेगा कि रूम अवेलेबल है कि नहीं है, लेकिन इस मैसेज से पहले एक सेल्फ कॉल है, ठीक है, विच इज़ अ लूप गोइंग ऑन, वो जो कि हमें क्या बता रहा है कि जो आपकी होटल की क्लास होगी ना, ठीक है, उसके अंदर एक प्राइवेट फंक्शन है जो कि क्या कर रहा है, जो कि हर रूम की अवेलेबिलिटी को सेट करता है, ठीक
ठीक है। तो इट बेसिकली रन्स, इसके अंदर एक लूप लगा हुआ है जो कि सारे रूम्स के लिए क्या कर रहा है, हर एक का वेरिएबल सेट कर देता है। अगर तो रूम अवेलेबल है तो उसके आगे ट्रू कर देता है, अगर रूम अवेलेबल नहीं है यानी कि इट्स ऑलरेडी बुक तो उसके आगे फॉल्स है। तो यहाँ पे ये जो स्टैरिक लगा हुआ है यानी कि इस मैसेज के आगे यहाँ पे अगर आप देखें स्टैरिक है, तो ये क्या बता रहा है कि दिस इज़ एन आइटरेशन एंड दिस विज बी दिस सेल्फ कॉल वुड बी डन फॉर ईच रूम एवरी डे, क्योंकि आपको बता रहा है कि जी यू बेसिकली अपडेट द स्टेटस ऑफ ईच रूम। सो इफ़ द रूम इज़ अवेलेबल तो एक नोटिस कन्फर्मेशन का चला जाएगा विच विल बी सेंट टू द कस्टमर, ठीक है। तो अगेन इसके इस डायग्राम के अंदर हमें मल्टीपल चीज़ें पता लगी। एक तो हमें पता लगा कि अगेन हमें पता लगा कि उसका अंदर का स्ट्रक्चर क्या होगा। फिर ये जो मैसेजेस की सीक्वेंस नंबरिंग हमने की हुई है, इट टेल्स अस कि हाउ फार मैसेजेस फ्रॉम यू नो क्या यूजर इंटरफेस के आप किस लेवल पे जाते जा रहे हैं। तो यू स्टार्टेड ऑफ विद बेसिक विंडो जिसके अंदर आपके पास रिजर्वेशन की ऑप्शन आई, और उसके अंदर फिर आपको आ गया कि कौन सी चेन के अंदर आपने रिजर्व कराना है, फिर आपने कहा कि किस पर्टिकुलर होटल के अंदर आपने रिजर्व कराना है, फिर आपने रूम जब बुक करने की किया तो फिर हमें पता लगा कि यार ये तो होटल डेली अपना स्टेटस चेक करता है कि कौन से रूम आज अवेलेबल हुए हैं कौन से नहीं हुए, ठीक है। और देन वी बेसिकली सेंड द रिजर्वेशन रिक्वेस्ट, और अगर वो सक्सेसफुल होगी तो वी सेंड अ नोटिस टू द कस्टमर। सो दिस वॉज अनदर एग्जाम्पल ऑफ कोलैबोरेशन डायग्राम। नाउ लेट नाउ विल डू द एग्जाम्पल दैट वी डिड इन द प्रीवियस लेक्चर, सो यू कैन ट्राई टू रिलेट you know collaboration diagrams with the system sequence diagrams. Achha ji, the first example that we did was for withdrawing cash from an ATM. See, so what we are doing here is we are trying to draw a collaboration diagram. See, and what we are doing is it's basically for withdrawing cash from ATM. Achha ji, अगर हम इस केस के अंदर देखें तो हमारे कौन कौन ऑब्जेक्ट्स हैं, लेट्स से हमारा एक ऑब्जेक्ट है यूज़र, ठीक है, और यूज़र का एटीएम के साथ भी कोई लिंक है, ठीक है, और फिर हमारा एटीएम का आपके बैंक के साथ भी कुछ लिंक है, है। अच्छा जी, ओके। अब क्या हो रहा है कि यूज़र ने सबसे पहला क्या किया, यूज़र ने सबसे पहला मैसेज शायद जो भेजा एटीएम को वो उसने क्या किया, इट हैज़ एंटर्ड द पिन, ठीक है। जब उसने पिन एंटर की तो एटीएम से शायद अगली रिक्वेस्ट चली गई बैंक की तरफ के वैलिडेट पिन, ठीक है। अगर तो पिन आपकी सही थी, ठीक है, अब ये मैसेज इधर को जा रहा है, ये मैसेज नीचे जा रहा है, ठीक है। इधर से शायद एक मैसेज ऊपर एटीएम को चला गया कि पिन वैलिडिटी का जो भी स्टेटस था वो चला गया, ठीक है, ठीक। और एटीएम ने क्या किया, अच्छा हमें ये बार बार ये बनाने की ज़रूरत नहीं है, दिस लिंक वाज नॉट रिक्वायर्ड इन केस ऑफ कोलैबोरेशन डायग्राम्स, ओके जी, ओके जी। सो फिर एटीएम से क्या चला गया, पिन वेरिफिकेशन का एक इसको वापस मैसेज आ गया, ओके जी। अब नेक्स्ट चीज़ क्या हो रही है कि नेक्स्ट चीज़ क्या हुआ कि यूज़र ने एक और रिक्वेस्ट भेजी जो कि हम कहते हैं मैसेज नंबर 5 था, उसने कहा विदड्रॉ कैश, ठीक है। यहाँ से फिर एटीएम ने क्या किया, बैंक को भेजा विच वॉज बैलेंस इंक्वायरी, ठीक है, बैलेंस इंक्वायरी भी की, और ये इसकी भी डायरेक्शन नीचे की तरफ है, विदड्रॉ की डायरेक्शन इधर की तरफ है। बैलेंस इंक्वायरी की तो इसको ऊपर की तरफ क्या स्टेटस मिलेगा, एक और मैसेज जनरेट हुआ जो कि हम कहते हैं नंबर 7 है कि बैलेंस स्टेटस अपडेट, एटीएम की तरफ चलेगी, ठीक है। और फाइनली एटीएम ने क्या शो किया, डिस्प्ले कैश विदड्रॉन, मे बी उसका एरो इस तरफ हो जाएगा, ओके। सो दिस इज अगेन, दिस वॉज अ वेरी सिंपल एग्जाम्पल, लेकिन दिस इज वन वे ऑफ ड्राइंग इट्स कोलैबोरेशन डायग्राम, ठीक है, जिसके अंदर हो क्या रहा है कि आप यू हैव एंटर्ड पेन, ठीक है, और यूज़र ने पेन एंटर की है, आपने यूज़र को पेन की अगर गलत आया तो आपने उसको नोटिफाई भी कर दिया, ठीक है, और आपका बैंक के साथ भी आप कम्युनिकेट कर रहे हैं, तो यू एक्चुअली नो कि इस सिस्टम के अंदर ये जो ऑब्जेक्ट्स हैं ये किस, अब इसके अंदर जो हमने नंबरिंग भी किया मैसेजेस की वो हमें ये बता रही है कि इस पूरे इंटरेक्शन के अंदर ये ऑब्जेक्ट्स किस ऑर्डर के अंदर आप इसमें बातचीत करेंगे, उनकी टाइम ऑर्डरिंग अगेन इज नॉट इंपॉर्टेंट, लेकिन यू आर इंटरेस्टेड इन द इंटरेक्शन और द सीक्वेंस इन विच दीज ऑब्जेक्ट्स आर इंटरेक्टिंग विद ईच अदर, ओके जी।
दूसरी एग्जांपल हम क्विकली देख लेते हैं. व्हाट वी डिस्कस्ड वाज द पेशेंट मैनेजमेंट सिस्टम. ठीक है, और पेशेंट मैनेजमेंट सिस्टम के अंदर हमने क्या किया था. अच्छा, वन मोर थिंग, कि दिस द कोलैबोरेशन डायग्राम दैट आई हैव ड्रॉन फॉर दिस एटीएम सिस्टम और विदड्रॉ कैश के जो हमने कोलैबोरेशन डायग्राम बनाई है उस पूरी इंटरेक्शन के लिए, दिस कैन बी डन इन इन स्लाइटली डिफरेंट वे एज वेल. ठीक है, इन फैक्ट आई रिमेंबर आई हैव सीन दिस डायग्राम इन वन ऑफ द बुक्स जिसका नाम है मास्टरिंग यूएमएल, एंड सेम डायग्राम कैन बी ड्रॉन इन अ डिफरेंट वे. ठीक है, दे हैव मेड स्लाइटली मोर मोर इंटरेक्शंस इन दैट पर्टिकुलर डायग्राम. बट व्हाटएवर योर अंडरस्टैंडिंग ऑफ द सिस्टम इज, यू कैन मेक अ कोलैबोरेशन डायग्राम डिपेंडिंग ऑन दैट. ठीक है, सो अगेन लेट्स लुक एट दिस एग्जाम्पल जो कि हमारी थी. लेट्स लुक एट दिस एग्जाम्पल ऑफ पेशेंट मैनेजमेंट सिस्टम. और इसके अंदर हमारा क्या है, द इंटरेक्शन दैट वी आर ट्राइंग टू ड्रॉ इज, मेक एन अपॉइंटमेंट. ठीक है, अच्छा जी, अब हम कहते हैं कि जी यहां से एक मैसेज आया अपॉइंटमेंट रिक्वेस्ट का, हमारे सिस्टम को एक मैसेज आया. ठीक है, अच्छा, अब हमारे सिस्टम के अंदर कौन कौन है, हमारे सिस्टम के अंदर शायद एक, अच्छा ये हमें इसकी ज़रूरत नहीं है, वी विल हैव जस्ट अ स्ट्रेट एरो. ठीक है, और हमारे पास डॉक्टर्स हैं. ठीक है, अच्छा ये सिस्टम के पास, सिस्टम का भी इस पूरे स्केड्यूल के साथ लिंक है और डॉक्टर का भी हर स्केड्यूल के साथ लिंक है. सो लेट्स से दिस इज अ सिंपल डायग्राम, दिस आर द क्लासेस इन दिस पर्टिकुलर कोलैबोरेशन दैट वी आर इंटरेस्टेड इन. और नाउ वी वांट टू नो कि ये किस सीक्वेंस के अंदर अगर एक पेशेंट अपॉइंटमेंट बुक करने की रिक्वेस्ट भेजता है तो हाउ इट विल लुक लाइक. ठीक है, तो पहला मैसेज हमने कह दिया कि जी क्या आया, जिसके बाहर से इसको एक मैसेज आ रहा था अपॉइंटमेंट का. ठीक है, अब सिस्टम क्या करेगा, सिस्टम ने चेक करना है कि अच्छा पहली बात तो सिस्टम ये देखेगा कि ये जो डॉक्टर है ये एग्जिस्ट भी करता है कि नहीं करता. ठीक है, तो मे बी देर वुड बी अ सेल्फ कॉल हेयर. ठीक है, एक सेल्फ कॉल होगी, वो सेल्फ कॉल क्या करेगी कि ये बेसिकली डॉक्टर की आईडी निकालेगी, जो भी पेशेंट ने रिक्वेस्ट किया उसके अंगेज इसने एक डॉक्टर की आईडी निकाल ली. ठीक है, मे बी दिस इज द फर्स्ट मैसेज. सेकंड मैसेज क्या चला जाएगा कि आप चेक कर रहे हैं डॉक्टर की अवेलेबिलिटी. ठीक है, अब डॉक्टर की अवेलेबिलिटी जो चेक करनी है इसकी डायरेक्शन है इस तरफ. ठीक, अब जब ये किसी भी आपने रिक्वेस्ट गई है तो यहाँ से उसने क्या चेक किया, ही बेसिकली वॉन्ट्स टू चेक हिज स्केड्यूल कि उसके स्केड्यूल के अंदर वो डे खाली था भी कि नहीं था. ठीक है, यहाँ पे इसके अंदर शायद पैरामीटर आ गया टाइम का. ठीक है, अब जब उसने अपना स्केड्यूल चेक किया और स्केड्यूल से यहाँ पे सिस्टम को एक रिक्वेस्ट चली गई कि गेट स्केड्यूल फॉर माय आईडी. ठीक है, तो यहाँ से शायद सिस्टम, इस एरो की डायरेक्शन इधर ऊपर की तरफ है और शायद एक फोर्थ यहाँ से वापस आया कि स्टेटस आ गया आपका, यहाँ का बेसिकली आपका स्केड्यूल ये आ गया वापस आपके पास और इसकी एरो की डायरेक्शन ये है. जब आपने अपना स्केड्यूल देखा आपको पता लग गया कि यार स्लॉट एम्प्टी है. ठीक है, तो आपने यहाँ पे वापस भेजा जो कि आ गया कि जी शायद पांचवा मैसेज आ गया कि स्लॉट स्टेटस का मैसेज आ गया कि आपकी स्लॉट वो अवेलेबल थी कि नहीं थी. वॉट एवर द मैसेज इज, डॉक्टर क्या इसके बाद करेगा कि डॉक्टर की ये जो लिंक था डॉक्टर वाला, इससे एक एरो की डायरेक्शन इधर को होगी और इसके ऊपर नंबर सिक्स पे शायद मैसेज आ रहा है के अपॉइंटमेंट स्टेटस. ठीक है, जो भी एक रिक्वेस्ट थी जो कि कस्टमर ने एक आईडी भेजी थी, उसकी जो भी आईडी थी उसके साथ एक उसकी अपॉइंटमेंट की रिक्वेस्ट थी और सिस्टम से फिर चला जाएगा एक एरो वापस जो कि शायद कंफर्मेशन के लिए चला जाएगा, जो कि हम कहते हैं हमारी कंफर्मेशन की एक क्लास है. और एक सेवन मैसेज आ रहा है जो सेंड कन्फर्मेशन जो कि आपके सिस्टम से जनरेट हो रहा है. ठीक है, तो अगेन दिस इज अगेन वेरी सिंपली ड्राइंग द कोलैबोरेशंस और इंटरेक्शन बिटवीन डिफरेंट क्लासेस. ठीक है, जिस तरह हमने कहा जी हमारा एक सिस्टम का मेन क्लास है जो कि क्या कर रही है, जो कि हर डॉक्टर की
इसके पास स्टोर्ड है कि कौन से डॉक्टर की क्या आईडी है, और सिस्टम का दूसरा रिलेशनशिप क्या है, एक तो डॉक्टर के साथ है, उसका स्केड्यूल के साथ भी है, क्योंकि उसके पास एक डॉक्टर का नहीं, सारे डॉक्टर्स के स्केड्यूल्स मेंटेन है, ठीक है। और हर डॉक्टर भी अपने पास अपना स्केड्यूल सिर्फ एक दिन का रखता है, ठीक है। अगर उसको अगले 4-5 दिनों का स्केड्यूल चाहिए तो ही विल रिक्वेस्ट द स्केड्यूल क्लास, और स्केड्यूल क्लास शायद सिस्टम से लेगी, और देन इट विल नोटिफाई द डॉक्टर। तो यू विल सी इन दिस अगेन दिस वेरी सिंपल एग्जाम्पल, इट टेल्स अस अलॉट अबाउट द इंटरनल्स ऑफ दीज क्लासेस एंड हाउ दीज ऑब्जेक्ट्स ऑफ दीज डिफरेंट क्लासेस दे विल इंटरेक्ट विद ईच अदर। ओके, now I thought it is very interesting because both of these diagrams are very closely related. So we want to kind of discuss or summarize that what is a system sequence diagram and what is a collaboration diagram. Okay, जी. So let's say कि हम we divide it into two columns. इसके अंदर हम system sequence diagrams और इसके अंदर हम collaboration diagrams को लिखते हैं. अच्छा, system sequence diagrams क्या करती हैं? पहली बात तो ये कि both of them they are interaction diagrams. ठीक है. सिस्टम सीक्वेंस डायग्राम इज एन इंटरेक्शन डायग्राम, और जो आपकी कलेबोरेशन डायग्राम्स है दे आर ऑल्सो इंटरेक्शन डायग्राम्स, ठीक है, क्योंकि दोनों ऑब्जेक्ट्स के दरमियान इंटरेक्शन बताती हैं, ठीक। लेकिन सिस्टम सीक्वेंस डायग्राम का एम्फेसिस क्या होता है? इट एम्फेसाइज ऑन टाइम ऑर्डरिंग ऑफ मैसेजेस, कि किस ऑर्डर के अंदर, टाइम के अंदर, किस टाइम ऑर्डरिंग में कौन सा मैसेज पहले गया, कौन सा मैसेज फॉलोड इट। वेयर एज इन केस ऑफ कलेबोरेशन डायग्राम we are interested in interaction sequence between objects, यानी कि दोनों के अंदर हम अपने messages को number तो करते हैं, ठीक है, लेकिन system sequence diagram में हमारे interest क्या होता है? time ordering के अंदर। whereas in the collaboration हमारा मकसद क्या है कि we want to know the sequence जिसके अंदर object इस पूरे interaction के अंदर आपस में बातचीत करेंगे, ठीक है। अच्छा जी, and although we saw कि system sequence diagrams के अंदर हम loops भी show कर सकते हैं और branching भी show कर सकते हैं, but ideally it is not suitable for that. Ideally system sequence diagram not suitable for looping, ठीक है, और branching, ठीक है। whereas in case of collaboration diagram ये काम हम बड़ी आसानी से कर सकते हैं, ठीक है, can be done fairly easily, ठीक है। और collaboration diagrams के अंदर क्या होता है? एक चीज़ जो हमने पढ़ी कि collaboration diagram के अंदर it's essentially a class diagram, ठीक है, जिसमें जो links हैं वो associations हैं, और उन links के ऊपर हमने कहा different messages जा सकते हैं, ठीक है, और वो messages वो flows होते हैं जो उन association के through collaboration diagrams को link करते हैं। so this is just a quick summary कि what is a collaboration diagram and what is a system sequence diagram. Now both of them they are interaction diagrams, both of them they model interaction between objects, लेकिन एक के अंदर time ordering important है, एक के अंदर हम सिर्फ जानना चाहते हैं कि objects किस sequence के अंदर आपस में बातचीत करेंगे, ठीक है। system sequence diagram they are suitable when we are interested in time ordering, ठीक है, इसके अंदर भी हम branching और looping कर सकते हैं, लेकिन they are not ideal for it, ठीक है। collaboration diagram के अंदर we can do these things fairly easily. ओके जी, नाउ लेट्स क्विकली समराइज व्हाट वी हैव कवर्ड इन टुडेज लेक्चर, ठीक है जी। वी डिस्कस द सेमांटिक्स ऑफ कलेबोरेशन डायग्राम्स, के वी हैव ऑब्जेक्ट्स इन इट, वी हैव मैसेजेस इन इट, ठीक है, और वी सॉ के स्टैटिक रिप्रेजेंटेशन ऑफ मैसेजेस विच कुड बी सेंट, सीक्वेंस ऑफ मैसेजेस इंडिकेट, हमने कहा कि हर मैसेज को हम एनोटेट कर सकते हैं उसके सीक्वेंस नंबर के साथ, ठीक है। देन वी सॉ द नोटेशन ऑफ डिफरेंट थिंग्स, के ऑब्जेक्ट्स दोनों के अंदर जो सीक्वेंस डायग्राम्स के अंदर भी हमने कहा था रेक्टेंगल की तरह शो करते हैं, कलेबोरेशन के अंदर भी हमने कहा उसी तरह से शो करते हैं, ठीक है। फिर ऑब्जेक्ट का सिग्नेचर किस तरह से होता है कि क्लास के नेम से पहले कॉलन लगा के हम ऑब्जेक्ट का नाम लिखते हैं, और द नॉर्मल यूएमएल नोटेशन इज के जो ऑब्जेक्ट का नाम होता है इट ऑलवेज स्टार्ट्स विद अ स्मॉल लेटर, ठीक है। फिर मैसेज सिग्नेचर के अंदर हमने देखा बहुत सी चीज़ें हो सकती हैं। इन अ मैसेज वी कैन हैव अ गार्ड, ठीक है, ये जो आपका गार्ड है दिस इज बेसिकली अ कंडीशन, ठीक है, कि कब आप ये मैसेज भेजेंगे, ठीक है। देन यू हैव दिस सीक्वेंस नंबर जो कि बताता है कि इस पूरी इंटरेक्शन में ये वाला मैसेज किन दो ऑब्जेक्ट्स को आपस में बातचीत करा रहा है, ठीक है। देन वी कैन ऑल्सो हैव द रिजल्ट, ठीक है, विच वुड से कि इस मैसेज से हमें क्या रिजल्ट मिलेगा। इफ़ इट्स रिटर्निंग अ वैल्यू तो वी विल बेसिकली असाइन टू वेरिएबल, वी वॉन्ट टू असाइन टू वेरिएबल, तो हम इस केस में रिजल्ट के अंदर जा रहे हैं। एंड देन फॉलोज द मैसेज नेम, और ये फिर उसकी लिस्ट ऑफ पैरामीटर्स है, ठीक है। दिस इज द रिटर्न वैल्यू, और ये जो हमारा है एज इट सेज दिस इज द मैसेज नेम, ठीक है।
और कोलेबोरेशन डायग्राम के हमने जनरली इश्यूज देखे थे कि यू नो हाउ डज इट हैंडल मल्टीप्लिसिटीज. जैसे हमने कहा था एक एग्जांपल बड़ी सिंपल सी देखी थी कि इफ देयर इज एन एडमिन एंड ही वांट्स टू सेंड अ मैसेज टू ऑल द यूजर्स, ठीक है, तो हमने देखा था कि वो हम किस तरह से ड्रॉ करते हैं. ठीक है, कि वी हैव समथिंग लाइक, जिस तरह उस एग्जाम्पल को अगर आप याद करें तो वी हैव एडमिन, ठीक है, और अगर वो एक मैसेज है जो कि मल्टीपल यूजर्स को वो भेजना चाह रहा है, ठीक है, तो हमने कहा था कि वो दैट इज़ ड्रॉन समथिंग लाइक दैट विच शोज कैट देर आर मल्टीपल यूजर्स, और हम एक ये शो करते हैं और हम कहते हैं कि जी सेंड मैसेज, जो भी मैसेज था इट इज़ बेसिकली दिस विल बी सेंड टू एवरी यूजर. ठीक है, और वेन टू यूज़ दिस कोलैबोरेशन डायग्राम्स आई थिंक वी हैव डिस्कस्ड इट अ लॉट, लेकिन लेट्स क्विकली से इट अगेन कि कोलैबोरेशन डायग्राम अगेन दे शो इंटरेक्शन बिटवीन डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स and they are drawn somewhere between the use cases and class diagrams, lekin there is different purpose of collaboration diagram and a different purpose of system sequence diagrams, and we saw ki collaboration diagram hame apne class ke internal structure ko refine karne mein kitni helpful sabit hoti hai, kyunki hum apne jo internal variables bana rahe hame usse pata lag jata hai ki kaun se variables hamare shayad private members hone chahiye, kaun se public hone chahiye, so they are very helpful in that sense and they bridge the gap between the use case diagrams and the class diagrams. I think that is it, and that is as far as we will cover collaboration diagrams in this course. I hope that you understood the difference between system sequence diagrams and collaboration diagrams, and when and where do we have to use them. Inshallah, until next lecture, we'll meet next time and take care. Assalamu alaikum.